मंत्रा ने देखा कि नगर सजा हुआ है, सुंदर मंगल में बधावे बज रहे हैं। उसने लोगों में पूछा कि ऐसा क्या उत्सव है। श्री रामचंद्र जी के राज तिलक की बात सुनते ही उसका हृदय जल उठा। वह दुर्बुद्धि नीच जाति वाली दासी विचार करने लगी कि इस प्रकार से यह काम रात ही रात में बिगड़ जाए। कैसे उसकी कोई कुटिल भिलनी शहद का छत्ता लगाकर देखकर घात लगाती है, इसको किस तरीके से उखाड़ लूं। वह उदास होकर भरत जी की माता कैकई के पास गई। रानी कैकई हंसकर कहा कि मैं तू उदास क्यों है। मंत्रा कुछ उत्तर नहीं देती, केवल लंबी सांस लेती है और प्रिय चरित्र करके आंसू डरका रही है। रानी हंसकर कहने लगी कि तेरे बड़े गाल हैं, मेरा मन कहता है कि लक्ष्मण ने तुझे कुछ सीख दी है। तब भी वह महापापिनो दासी कुछ भी नहीं बोल पाती, ऐसी लंबी सांस छोड़ रही है मानो काली नागिन। तब रानी ने डरकर कहा, अरे कहती क्यों नहीं। श्री रामचंद्र, राजा लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न कुशलता से तो हैं। यह सुनकर कुबरी मंत्रा हृदय में बड़ी ही पीड़ा हुई। वह कहने लगी, हे माई, हमें कोई क्यों सीख देगा और मैं किसका बल पाकर गाल करूंगी। रामचंद्र को छोड़कर आज और किसकी कुशल है जिन्हें राजा युवराज पद दे रहे हैं और कौशल्या को विधाता बहुत ही दाहिने हुए हैं। यह देखकर उसने हृदय में गर्व समाता नहीं। तुम स्वयं जाकर यह शोभा क्यों नहीं कर देख लेती, जिसे देखकर मेरे मन में शोभ हुआ है। तुम्हारा पुत्र परदेश में है, तुम्हें कुछ सोच नहीं। जानती हो कि स्वामी हमारे वश में है। तुम्हें तो तोषक पलंग पर पड़े पड़े नींद लेना ही बहुत प्यारा है। राजा की कपट भरी चतुराई तुम नहीं देखती। मंत्रा के प्रिय वचन सुनकर किंतु उसको मन की मैली जानकर रानी झुककर बोली, बस अब चुप रह, घर फोड़ी कहीं की। जो फिर कभी ऐसा कहा तो तेरी जीभ पकड़कर निकलवा लूंगी। कानों, लंगड़ों और कुबड़ों को कुटिल और कुचाली जानना चाहिए, उनमें भी स्त्री और खासकर दासी। इतना कहकर भरत जी की माता कैकई मुस्कुरा दी। हे प्रिय वचन कहने वाली मंत्रा, मैंने तुमको यह सीख दी है। मुझे तुझ पर सुप्रेम भी क्रोध नहीं है। सुंदर मंगलदायक शुभ दिन वही होगा जिस दिन तेरा कहना सत्य होगा। बड़ा भाई स्वामी और छोटा भाई सेवक होता है, यह सूर्यवंश की सुहावनी रीति ही है। यदि सचमुच कल ही श्री राम का तिलक है तो यह सखी तेरे मन को अच्छी लगे वही वस्तु मांग ले, मैं दूंगी। राम को सहज स्वभाव से सब माताएं कौशल्या के समान ही प्यारी है। मुझ पर तो वह विशेष प्रेम करते हैं। मैंने उनकी प्रीति का परीक्षा करके देख ली है। जो विधाता कृपा करके जन्म दे तो श्री रामचंद्र जी पुत्र और सीता बहू को श्री राम मुझे प्राणों से अधिक प्रिय हैं। उनसे तिलक से तुझे शोभ कैसा। तुझे भरत की सौगंध है, छल कपट छोड़कर सच सच कह, तू हर्ष के समय विषाद कर रही है, मुझे इसका कारण सुना। सारी आशाएं तो एक ही बार कहने में पूरी हो गई, अब तो दूसरी जीभ लगाकर कुछ कहूंगी। मेरा अभागा कपाल तो फोड़ने ही योग्य है। तो अच्छी बात कहने पर भी आपको दुख होता है। जो झूठी झूठी सच्ची बातें बनाकर कहते हैं, हे माई, वे ही तुम्हें प्रिय हैं और मैं कड़वी लगती हूँ। अब मैं भी ठकुर सुहाती यानी कि मुंह देखी कहा करूंगी, नहीं तो दिन रात चुप रहूंगी। विधाता को रूप बनाकर मुझे परवश कर दिया। जो बोया सो काटती हूँ, दिया सो पाती हूँ। कोई भी राजा हो, हमारी हमारी क्या हानि है। दासी छोड़कर क्या अब मैं रानी होंगी। हमारा स्वभाव तो जलाने के ही योग्य है, क्योंकि तुम्हारा अहित मुझसे देखा नहीं जाता, इसलिए कुछ बात जलाई थी। किंतु हे देवी, हमारी बड़ी भूल हो गई, क्षमा करो। आधार रहित बुद्धि की स्त्री और देवता माया के वश में होने के कारण रहस्य युक्त कपट भरे प्रिय वचनों को सुनकर रानी कैकई बैरन मंत्रा को अपनी सुहद जानकर उसका विश्वास कर लिया। राम सिया राम, जय जय राम। राम सिया राम, जय जय राम। बार बार रानी उसके आदर से साथ पूछ रही है, मानो भिलनी के गान से हिरनी मोहित हो गई हो। ऐसी भावी है, वैसा ही बुद्धि भी फिर गई। दासी अपना दाव लगा जानकर हर्षित हुई। तुम पूछती हो, किंतु मैं कहते डरती हूँ, क्योंकि तुमने पहले ही मेरा नाम
घर फोड़ी रख दिया है। तुमसे बहुत तरह से गढ़ छोड़कर खूब विश्वास जमाकर तब वह अयोध्या की साड़साती बोली, हे रानी, तुमने जो कहा है मुझे सीता राम प्रिय हैं, राम को तुम प्रिय हो, सो यह बात सच्ची है, परंतु यह बात पहले थी, वो दिन बीत गए। समय फिर जाने पर मित्र भी शत्रु हो जाते हैं। सूर्य कमल के कुल का पालन करने वाला है, पर बिना जल के वही सूर्य को जलाकर भस्म कर देता है। सौत कौशल्या तुम्हारी जड़ उखाड़ना चाहती है, अतः उपाय रूपी श्रेष्ठ बाढ़ लगाकर उसे बांध रोंद दो, सुरक्षित कर दो। तुमको अपने सुहाग के बल पर कुछ भी सोच नहीं है। राजा को अपने वश में जानती हो, किंतु राजा मन के मैले और मुंह के मीठे हैं, और आप सीधा स्वभाव की। राम सिया राम जय जय राम।